हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे YouTube में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। तो देखिए, फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब ऊपर ऐप मैनेजमेंट या सी ऑल ऐप्स या मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब देखिए, जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं इस सेटिंग्स में आ जाएंगे। अब आना है सबसे नीचे, तो देखिए यहाँ पर YouTube ऐप मिल जाएगा, YouTube ऐप पर क्लिक कर देना। अब देखिए यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना। अब यहाँ पर परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना और आ जाना है नीचे। तो नीचे से थोड़ा ही ऊपर आएंगे तो यहाँ पर देखिए नॉट अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, इसके नीचे जो भी परमिशन है ये सब अलाउ नहीं है। तो अगर आपके भी YouTube ऐप में परमिशन अलाउ नहीं रहेगा तो इन पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पर देखिए ऊपर अलाउ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके बैक आ जाना। देखिए इस तरह परमिशन अलाउ हो जाएगा। तो चलिए, जो भी परमिशन बचा है सभी को हम अलाउ कर देते हैं। तो अब देखिए हमने सभी परमिशन को अलाउ कर दिया। अब आना है बैक और अब यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पर क्लियर कैच का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। तो अब आ जाना है बैक होम स्क्रीन पर और अब प्ले स्टोर को ओपन कर लेना और यहाँ पर सर्च करना है YouTube। तो देखिए यहाँ पर YouTube ऐप आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पर चेक कर लेना, अगर YouTube का अपडेट आया रहेगा तो आप इसे यहाँ से अपडेट कर लेना। तो देखिए हमने अपने फ़ोन में अपडेट कर लिया है। अब आ जाना बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना या फिर रीस्टार्ट कर लेना। तो जैसे ही आप इतना कर लेंगे फिर YouTube ऐप को ओपन कर लेना। तो देखिए इस तरह से ओपन हो जाएगा और जो भी साउंड प्रॉब्लम आ रहा था सब 100% ठीक हो जाएगा। तो इस तरह आपकी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।